चलाते ही गाड़ी इधर हिल किया, फोड़ दिया, इंडिकेटर भी नहीं। ले भाई चल ले। भाई 130 प्लस तो ऐसे जा रहा है कि मुझे खुद भी नहीं पता चल रहा कि कैसे जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं बात करूंगा अपने नए सेटअप के बारे में। तो ये मैं लेकर आया हूँ GoPro Hero 9, जिसकी हमें अशद ज़रूरत थी। उसकी वजह ये है कि GoPro Hero 5 जो मेरे पास ओल्ड था, इसके अंदर वॉइस का काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो फेस करनी पड़ रही थी। तो ये मैं लेकर आ गया हूँ और इसके साथ मैं लेकर आया हूँ एक माइक। तो आज हम इसको टेस्ट करेंगे। आपको मैं अपना हेलमेट भी दिखा दूं। हेलमेट के ऊपर मैंने ये सेटअप करके रखा हुआ है। तो यार ये हेलमेट भी बहुत कूल लगता है जब आप इस बाइक पे राइड करते हैं इसको पहन के। तो बहुत एक एलियन वाली जो है इसके अंदर लुक आ रही होती है। तो बहुत हैवी है और बहुत है। ये हार्ले डेविडसन का ओरिजिनल हेलमेट है। तो आज हम इस नए सेटअप के ऊपर हम टेस्ट करेंगे हमारी वॉइस कैसे आ रही है और कैमरे का रिज़ल्ट कैसे आ रहा है। सेटिंग वगैरह हमने करके रख ली है। तो मेरे जिम जाने का टाइम हो गया था। सोचा जिम जाने से पहले कि इसका टेस्ट ले लें, वीडियो शूट करें हम, और बाकी की वीडियो मिलते हैं हम बाइक पे। अभी इसका साउंड टेस्ट कर रहे हैं और अभी पता नहीं मुझे कि इसकी आवाज़ कैसे आ रही है। तो ये जब हम वीडियो देखेंगे तो ही हमें पता चलेगा कि इसकी आवाज़ कैसे आ रही है। उम्मीद करता हूँ अच्छी आनी चाहिए। क्योंकि माइक भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लिया है। तो फिर भी आवाज़ अगर अच्छी ना आई तो भाई फिर कुछ और करना पड़ेगा। लेकिन रुकेंगे नहीं, बेस्ट से बेस्ट चीज़ जो है वो हम देंगे। तो अभी हम जाने वाले हैं हाईवे पे और आज इमरान खान की गिरफ्तारी भी हो गई है। 3 साल कैद, 1 लाख रुपए जुर्माना और 5 साल के लिए नाअहल। हर बार आवाम निकलती तो है, इस बार देखते हैं क्या होता है। तो ये हम आ गए हैं कश्मीर हाईवे पे। चल ले भाई चल ले। भाई ये बाइक ऐसे भागती है ना, बस जैसे कि बस छोड़ दे भाई, तू रेस एक दफा दे तो सही, फिर देख होते ही गया। छुट्टिए बहुत सड़ी के चलाते ही गाड़ी इधर हिल किया, फोड़ दिया, इंडिकेटर भी नहीं दिया वहाँ।
हेलमेट बांध तो भूल गया हूँ, जिसकी वजह से अभी हम गए थे 135 पे और हेलमेट जो है वो मेरे पीछे से उड़ने लगा है। मेरा फेस जो है वो हेलमेट की वजह से पूरा पीछे से लग जाता है। भाई 130 प्लस तो ऐसे जा रहा है कि मुझे खुद भी नहीं पता चल रहा कि कैसे जा रहा है। ये देखो भाई, उसने कहा हम भी है भाई साहब, यहाँ पर देख तो लो, एक नजर डाल तो लो, हम भी हैं। और यहाँ से हम नीचे उतरेंगे। और धूप जो है वो निकल आई है, लेकिन अब वैसे भी शाम का टाइम है तो इतनी धूप से जो है वो गर्मी नहीं होगी। भाई इसका साउंड बहुत जालिम है यार, बहुत जालिम साउंड है। तो हम पहुंच भी आए हैं, यहाँ से हम दोस्त है उसको पिक करना है और फिर आगे जाएंगे जिम। तो कौन सी गली है भाई? यही गली है। अब बच्चे डर गए आवाज़ सुन के। तो भाई ये मेरा दोस्त भी है, मेरा बेस्टी भी है और मेरा कोच भी है और मिस्टर इस्लामाबाद भी है 2021 का। ओ सॉरी 2022 का है ना तू? 2023 का भाई। व्हीलिंग पापा ने मना किया है व्हीलिंग मारने से। यहाँ पर वीडियो करते हैं क्योंकि अभी वो चेंज करने गया और प्रोटीन शेक वगैरह बनाएगा और उसके बाद ताबड़तोड़ जाकर हम एक्सरसाइज करेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।